Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. समस्ते भल अच्छा आशा अच्छे आपण मैंने बहुत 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 सारा भल थी मुझे बहुत बढ़िया से अच्छी। तो आज वीडियो तो आपण मैंने थंबनेल और टाइटल देखि जानी सारे आज वीडियो कौन अच्छी। तो वीडियो स्टार्ट कला पूर्व कहि कि जो मैंने एबी मो चैनल को नुआ नुआ आसछन सब्सक्राइब करना प्लीज जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर दिंतु। मुझे जो वीडियो अपलोड करी फास्ट आप नोटिफिकेशन जीव। तो जमा भी स्किप न करके पूरा वीडियो को शेष देखु। चलते वीडियो को स्टार्ट करवा। तो ये देखो मो पाठ जेजेमा आउे माँ आम डुगु ये समस्ते बसचंती जेजे तपु पलैंती छेली गोरु कम। तो ये समस्ते बसचंती ठंडा एजे भी मत छाड़ी ना कहले बीबी डुगु ये पाखे टी फोन कैमेराटा ऑन कला माने ही ये पलैब टंकी तो जो सुंदर मुहटा समस्त देखीदेवे से क्यूट हो अनौनी टोटाल कैमेराटा ऑन कले टोटाल अनेबनी डुगु हो तू बस्ता मुझे जाऊँगी बाय। तो आसतु आम बाड़ी पटे टी बुलते जा कारण मुझे बहुत दिन हो गलानी आम बाड़ी पटे जाइना। तो चलतु टी आम बाड़ी बुली आसवा। ये देखो ये गोटे लेंबू गछ लगाई कि ये गचर टोटाल लेंबू ही फलू ना कौन है कि मुझे जानी कि लेंबू टोटाल ही फलूनी ये गचरे। तो आउ कौन कौन गछ अच्छी चलतु देखा। ये सब जन्नी गछ लगाई यहाँ तो अमृतभंडा गछ ये सब कखारु गछ लगाई ये सब बैगण गछ लगाई। लंका गछ और यहाँ देखो आम पिजुड़ी गछ केते सारा पिजुड़ी है बहुत सारा पिजुड़ी पूरा गुंथी है पिजुड़ी। खरा दिन जिते थिला तो ये तो वर्षा दिन चलती तो जिते खरा दिन थिला ना से बोर मोर ये सब गछ लगे कारण जिते माने वर्षा टाइम न आसी तो से गछ सब लगे जोटा चतुरी मसीह गछ सब फले। तो से बोर मोर मिसिक सब गछ गुड़ा लगे आते खरारे पानी देवाई बहुत सारा कष्ट होता तथापि आम लगे ये गछ सब आमती वर्षा है बहुत बढ़िया होगी गछ गुड़ा देखो पूरा था। आम आहरी बहुत सारा गछ भी चाहिए लगे पारथु किंतु आमर से जगह सर्ट जेहेतु लगे हेलानी एतिकी आमर जी जगह अच्छी तो से जी पारिछु से गछ लगेचु। वर्षा दिन चलती आ पानी देवाई से कष्ट हो नहीं और तो गछगुड़ा भी बहुत पूरा ग्रीन ग्रीन देखा बहुत बढ़िया पत्र कंची आ गछगुड़ा भी बहुत पुरुषटिया पूरा होती किंतु खरा दिन जिते थिला गछगुड़ा सब पोड़ी जाऊला पानी देवाई बहुत सारा कष्ट होता। और भी रिसेंट किछि दिन तले माँ लगे माने लंका गछ किछिटा एठू और से बाट जाए तो केवल गछ लगाई। मत एक्चुअली गछ लगे बहुत पसंद कारण मत दरकार कि पूरा बड़ बाड़ी था गछ लगाते पूरा मस्त किंतु जगह जेहेतु सर्ट से लगे पड़े।
ग्रीन ग्रीन। पूरा ग्रीन ग्रीन बिल। केते बढ़िया पूरा ग्रीन ग्रीन घास गोटे छुआ देख एत सारा कलम पड़ी कौटी जगह मिलानी कलम शोची। पेनी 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 ए पेनी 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 कौन कलम शोची लो पेनी कलम राशि शोची लो ए पेनी क्यूट पेनी कलम राशि शोची। एमाने बहुत चगला होचंदी एबे आ बहुत सारा माड़ खाउचंदी नहीं कि माड़ खाउच ना बहुत सारा चगला होचंदी बोली माड़ खाउचंदी। पेनी सोइता सोइता कौन हैला पेनी क्या हो बेबी कौन हैला कौन कौन क्या हुआ बेबी कौन कौन हैला सोइपड़ जा सोइप जा क्या हुआ बेबी जा सुब जा जा बाय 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 आइला बेसी बेसी चगला नहीं नो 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 बेसी चगला नहीं जा सुब जा मैंने बहुत दिन है से टोटाल गेल करूँ कारण टिके गेल करदेला मैंने जमा भी पीछा छाड़ू ना टोटाल भी तो सेमती पूरा पछे पछे बुलिके जमा भी छाड़े ना से मुझे जमार भी बहुत दिन होगा किसी गेल करूँ नो मो पीछा ही टोटाल छाड़ू से ओके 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 मैंने टिके जस्ट गेल करदेला मैंने से टोटाल भी पछे छाड़े ना ओके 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 आउनी ओके जा जा हेला एबे हेला ओके हेला ओके गो एबे जा माने टिके गेल करला माने टोटल भी पाख छाड़ू ना से ओके हेला एबे हे गला एबे मु एबे घर को जाउची टाटे बाय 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 मो पाखरी बस जाउनी जमर छाड़ी कौन हैला पेनी माँ संध्या पर एठी बस एठी बस जल्दी मो पाठे जाते कौन बुढ़ा मुँह ना बुढ़ी मुँह बस बस तो ये हूँ मोर पाठ जेजेमा तो मुझे वीडियो छाड़ी बहुत जन कमेंट करते पाठ जेजेमा कौन एक्चुअली आम परिवार भितर जिते बड़े कहीं चाकरी करते पाठ जेजे माने पाठ जेजेमा हजबैंड जी तो सी जो फास्ट जॉब करते तो से डका जाए पाठ जेजे आ ये जेतु वाइफ तो से डका जाए पाठ जेजेमा ला पाठ जान देख कड़े सुंदर कर अंबर लगे अंबर ना कौन लो कहीं एटा हे कुकुम ना कर कुकुम तो नकपालिश देखे देलु नकपालिश देखो कत सुंदर से नगे पूरा एमि दिखे देखु नकपालिश नाइ छि देखो नकपालिश नाइ फूल नकपालिश नाइ छि बाहागर अवतार काजी मला लो पेनी तो आउ ये देखि पड़थि हम घर आगर एटा लगाइ छि मंदार गछ आउ ये लगाई चंपा गछ गोटे एबे जेहेतु श्रावण मास चलती बहुत सारा चंपा फूल फुटची देखु केते सारा चंपा फूल फुटची जिते मंदिर को जीव दरकार हम से फुटी ना पूरा गुच्छत्र फुटी चंपा फूल ये आम घर आगर ही लगाई केते बड़ चंपा गछटे आईटा हूँ टगर फूल ये टगर गछटा बहुत सारा डाल होता कि मो सान भूणी सब डाल को छेई देती अधे अधे रास्तार सेपटे गला बेलू लोक मैंने गाड़ी दीटा पास कर पारन तो से गछ डाल सब बाजुला बोली तो ये अधे अधे पूरा हाणी दिखाई बड़ गछटे एटा टगर फूल सब पूरा पोछिकी रातिर आसिक तोड़ी नहीं जाऊँ लोक मैंने गोटे भी हेल्ले आम पूजा कला बेलू ही मिलूना
ଆଉ ସେଠି ବେଲ ଗଛ, ନଡ଼ିଆ ଗଛ ସେତିକି ବାସ୍। आज भिडियोटी बास कि गछ पत्र के ग्रीन ग्रीन पूरा देखा तो से मत लगे कि हाँ गोटे व्लॉग बन दिए मत भी बहुत बढ़िया लगे पूरा यही मसर जो गछपत्रा पूरा सबुजा सबुजा देखा जाए ना बहुत ही गजब देखा जाए तो से भाविली गोटे वीडियो बनईदेवी यार तो आपण मन को केमी लगे ये वीडियोटी निहत भाव कमेंट करेंगे और जदि मो वीडियो आपण मन को भल लगे तो निहत गोटे लाइक करेंगे और शेयर करेंगे और सब्सक्राइब करने को जमा भी भूलें पुणी देखा नेक्स्ट वीडियो रे टाटा बाय बाय।